ये सब जा कहाँ लहे? ओ तेरी शालू बेटा, ये सब तो रास्ते से होकर जा रहे हैं और वो देख आगे से ट्रक आ रहा है। हमें इन सबको बचाना होगा। नहीं बेटा, ट्रक बहुत तेजी से आ रहा है और हम इतने कम समय में इतनी सारी चींटियों को नहीं बचा सकते। अरे पापा, हम कर सकते हैं, बस दिमाग लगाना है।